अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इमरान इलेक्ट्रिक और मैं हूं आपका दोस्त इमरान। आज की इस वीडियो में हम इस सीलिंग फ़ैन को चेक करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या ख़राबी है। अब हम इस सीलिंग फ़ैन को चलाएंगे। जैसा कि आप सुन सकते हैं कि इस सीलिंग फ़ैन में बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है। इसमें आखिर क्या ख़राबी हो सकती है? आपके दिमाग में फ़ौरन ये आया होगा कि इसके तो बेरिंग ख़राब हैं। तो जी हाँ, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि ये आवाज़ बेरिंग की नहीं है। ये बात तो सही है कि कई दफ़ा हम चीज़ों की ख़राबी को नोट करने के लिए उनकी आवाज़ को सुनते हैं और एक कारीगर इन्हीं आवाज़ों की पहचान करता है और अपनी ख़राब अशिया को ठीक करता है और इसमें इस कारीगर का अच्छा खासा एक्सपीरियंस होता है। इस वीडियो में हम आपको यही ट्रिक बताएंगे और हम आपको बताएंगे कि अगर आपके सीलिंग फ़ैन में इस तरह की आवाज़ आती है तो उसमें क्या ख़राबी हो सकती है। अब हम इस पंखे को खोलकर आपको बताएंगे कि इसमें क्या ख़राबी है। वीडियो को देखने के साथ साथ इसको लाइक भी ज़रूर करें और इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको पंखा नहीं खोलना आता तो ये वीडियो सीलिंग फ़ैन के बेरिंग तब्दील करने के लिए है। इसमें पंखे को खोलना भी बताया गया है। आप इस वीडियो को देखकर अपने पंखे को खोल सकते हैं और आप अपने सीलिंग फ़ैन के बेरिंग भी तब्दील कर सकते हैं। लेकिन हमारी इस वीडियो को भी लाइक लाजमी कीजिएगा और अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद है तो हमारे इस चैनल इमरान इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि हम इसी तरह की घरेलू इलेक्ट्रिकल की अशिया रिपेयर करते रहते हैं और उनकी वीडियोस बना के हम इसी चैनल में अपलोड करते हैं। तो अब चलते हैं और देखते हैं कि हमारा सीलिंग फ़ैन शोर क्यों कर रहा था। ये है जी हमारा सीलिंग फ़ैन का स्टेटर और इसमें कोई ख़राबी आ गई थी और ख़राबी ये आई थी, इसकी ये साइड रगड़ खा रही थी और इसका स्टेटर भी टेढ़ा हो गया था। फिर हमने इस स्टेटर का क्या किया, हम इसको खराद वाले के पास लेके गए और इसको सीधा करवाया। इसकी ये वाली साइड बिल्कुल ठीक थी, ये रगड़ नहीं खा रही थी और इसकी ये वाली साइड बहुत ज़्यादा रगड़ खा रही थी और हमने इसको टूल लगवा के कटिंग करवा दी जिससे ये स्टेटर बिल्कुल लेवल में हो गया। अब ये बिल्कुल सीधा भी है और लेवल में भी है और ये अब यहाँ से इस जगह पर बिल्कुल नहीं टकराएगा और पंखा शोर भी नहीं करेगा। तो यही वजह थी जो कि इस पंखे में से आवाज़ आ रही थी। अब ये पंखा बिल्कुल शोर नहीं करेगा। अब हम इस पंखे को वापस जोड़ेंगे और फिर जोड़ के चलाएंगे। अगर आपको पंखा जोड़ना नहीं आता तो ये वीडियो पंखे की बेरिंग चेंज करने की है। इसमें हमने पंखे को खोलना और जोड़ना दोनों सिखाया है। आप इस वीडियो को देखकर अपने सीलिंग फ़ैन को खोल भी सकते हैं और फिर दोबारा जोड़ भी सकते हैं। इसके अलावा हमारे इस आई बटन में सीलिंग फ़ैन के बारे में और भी वीडियोस पड़ी हुई हैं। अगर आपके पंखे के साथ और कोई मसला है तो आप इन वीडियोस को देखकर उन मसले को भी हल कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।